मेरी एचएफ गाय अब बिल्कुल ठीक है। अभी ये दूध कम दे रही है। हम कोशिश कर रहे हैं कि ये जल्दी से जल्दी पूरे दूध पर आ जाए। तो नमस्कार दोस्तों, आज है मेरा नया डेयरी फार्म स्टार्ट करने का 22वां दिन। मैंने अपने इस छोटे से डेयरी फार्म को सक्सेस करने के लिए 365 दिन का चैलेंज लिया है, जिसमें मुझे आप सभी लोगों के साथ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अभी ये मेरी नई भैंस गोबर ज़्यादा पतला करने के कारण दूध से घट गई है। भूसा कम होने के कारण आज हम अपने फार्म पर 7 कुंटल भूसा मंगा लेते हैं, जो हमें 800 रुपये कुंटल के हिसाब से मिलता है, जिसमें लेकर आना और अंदर डालने की सारी जिम्मेवारी इनकी खुद की ही होती है।